સ્ટેચ્યુ ઓફ યુનિટી દુનિયાભરના પર્યટકોને આકર્ષી રહ્યું છે જેના મૂળમાં છે અહીંના વૈવિધ્યપૂર્ણ આકર્ષણ આરોગ્યવંત સ્ટેચ્યુ ઓફ યુનિટી ખાતે આવું જ એક સ્થળ છે જેનો અબાલ વૃદ્ધ સૌ કોઈ આનંદ ઉઠાવે છે તો ચાલો માણીએ આ સ્વાસ્થ્યવર્ધન કરતા વંદે ગુજરાતના કેવડિયામાં આ જંગલ સત્તર એકરમાં ફેલાયેલું છે જેમાં પાંચ લાખથી વધુ ઔષધીય છોડ છે અહીં છોડની મદદથી પરંપરાગત રીતે લોકોની સારવાર કરવામાં આવે છે आ जंगल मुख्य द्वार पर बार मानव व्यक्तियों सूर्य नमस्कार कर रही है जो सारा स्वास्थ्य मैं योगनी भूमिका पर प्रकाश फेंके छ महीने के अंदर एक कंस्ट्रक्शन डंपिंग साइट को आरोग्य वन में बदला गया गुजरात वन विभाग द्वारा छः लाख से अधिक प्लांट्स का प्लांटेशन एक महीने के रिकॉर्ड समय में दिन रात मानसून के अंदर आरोग्य वन में मा औषध मानव अनुभव अविस्मरणीय है આરામની મુદ્રામાં રહેલા આ માનવ શરીરના થ્રી ડાયમેન્શનલ લેઆઉટમાં શરીરના દરેક માટે વિવિધ છોડની ઉપયોગિતા દર્શાવવામાં આવી છે ઔષધ માનવમાં સાહીઠ ઔષધીય વનસ્પતિની ઉપયોગિતા પ્રદર્શિત કરાઈ છે અહીં આવતા પ્રવાસીઓ આ નિહાળીને મંત્ર મુગ્ધ બને છે લેફ્ટ લેગ સે એન્ટર હોતે દાખિલ હોતે તો લેફ્ટ લેગ મેં पैर में जो जो औषधियां काम करती है में और रक्त वही में इम्यूनिटी उसकी औषधि के सब प्लांट्स है फिर जैसे ऊपर जाते हैं तो पेट की जो बीमारी है वो उसमें कौन सी कौन सी औषधिया काम कर रही है वो सबके प्लांट्स लगाए हुए हैं। अभी शाम होने आई है तो हमने देखा कि यहाँ पे ये यह सनसेट पॉइंट बन गया है अभी तो इट इज वेरी नेचुरल बहुत ब्यूटीफुल है ये जगह पे पर इज़ हमारे इंसानों के लिए एक अच्छी चीज़ है हम हमारी बॉडी को कोई भी नुकसान नहीं करेगा तो हम चाहेंगे कि आप लोग भी उसका ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करें डिजिटल इन्फॉर्मेशन सेंटर में विजिट किया था वहाँ पर देखा था कि ऐसा कोई प्लांट नहीं है અને પ્રાકૃતિક પદ્ધતિ થી સારવાર કરવામાં આવે છે આરોગ્ય વન માત્ર સ્વાસ્થ્ય સંદર્ભ જાગૃતિ નું કામ જ નથી કરતું પરંતુ આજીવિકા પણ ઉભી કરે છે तमाम उम्र आरोग्यवन ने मणे केवड़िया की मुलाकात जता पर्यटके आ अद्भुत स्तर की मुलाकात ले चूक न जो बेसिकली हम यहाँ पे उन्हें पंचकम थेरेपीज ऑफर करते हैं अभी पंचकम थेरेपीज क्या हैं? तो आयुर्वेदा में ही आती हैं ये पंचकम थेरेपीज यहाँ पे पंचकम से मतलब है पांच कर्म डिटॉक्सिफिकेशन ऑफ दॉडी हमारी परिस्थिति बहुत खराब थी खेत में काम करने जाना पड़ रहा था मजूरी आर्थिक परिस्थिति अच्छी नहीं थी अभी तो जो स्टेच्यू ऑफ यूनिटी बना और आरोग्यवान प्रोजेक्ट बना उसमें सब महिलाओं को बहुत सारी आर्थिक परिस्थिति भी सुधरी है उन्हें अच्छा लगता है हमको यहाँ यहाँ पर अलग अलग लोग आते हैं यहाँ पे हम मिट्टी के बर्तन बेचती हूँ मैं और यहाँ पे औषधि और प्लांट्स बामबू की चीज़ें ये सब भी मिलता है और वो खरीदते हैं जिनको खरीदने